उत्तर प्रदेश सरकार अवैध कब्जे वाली जमीनों को खाली कराने में लगी हुई है। जमीन खाली कराने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने एक बड़ा प्लान बनाया है। यूपी के अलावा उत्तर प्रदेश सरकार के पास दिल्ली में भी जमीन है, जिस पर अवैध कब्जा किया गया है। मुख्यमंत्री योगी के बुलडोजर ने रोहिंग्याओं द्वारा मदनपुर खादर शमशान घाट के सामने कब्जे वाली जमीन को खाली करा दिया है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भू माफियाओं के खिलाफ जंग छेड़ रखी है। आजम खान से लेकर मुख्तार अंसारी, बड़े से बड़े भू माफियाओं की अवैध कब्जे वाली जमीनों पर योगी का बुलडोजर चल रहा है। इस बार योगी का यह बुलडोजर केजरीवाल के दिल्ली में भी चल गया। दिल्ली सरकार के पास उत्तर प्रदेश सरकार की बहुत सारी जमीन थी, जिस पर भू माफियाओं और रोहिंग्याओं ने कब्जा कर रखा था। इन जमीनों पर झुग्गी झोपड़ियों से लेकर पक्के मकान तक बना दिए गए थे। इस कार्रवाई के लिए उपराज्यपाल से संपर्क करके सहयोग मांगा गया था, जिनकी अनुमति मिलने पर उत्तर प्रदेश सरकार का बुलडोजर दिल्ली पहुंचा और मदनपुर खादर में रोहिंग्याओं के कब्जे से लगभग 150 करोड़ कीमत की जमीन को खाली कराया गया। इन जमीनों पर रोहिंग्या शरणार्थियों के कैंप बने हुए थे। उत्तर प्रदेश के जल शक्ति मंत्री महेंद्र सिंह ने ट्वीट करके कहा है कि दिल्ली में फिर से चला योगी का बुलडोजर। योगी सरकार की दिल्ली में बड़ी कार्रवाई। मदनपुर खादर में सुबह 4 बजे की कार्रवाई कर सिंचाई विभाग की भूमि पर अवैध कब्जे से रोहिंग्या कैंपों को हटाया और अवैध कब्जे तोड़े गए। उत्तर प्रदेश सिंचाई विभाग की 2.10 हेक्टेयर जमीन मुक्त कराई गई। दिल्ली के मदनपुर खादर शमशान घाट के सामने रोहिंग्या मुसलमान लंबे समय से अवैध रूप से रह रहे थे। रोहिंग्या मुसलमानों ने उत्तर प्रदेश सिंचाई विभाग की जमीन पर अवैध बस्ती बसा रखी थी। बाकायदा दिल्ली से यहाँ सभी सरकारी सुविधाएं दी जा रही थी। लॉकडाउन में इन कैंपों में दिल्ली सरकार और ओखला विधायक अमानतुल्लाह खान की ओर से राशन सामग्री भी मुहैया कराई जा रही थी। प्रदेश के जल शक्ति मंत्री महेंद्र सिंह ने केजरीवाल पर आरोप लगाते हुए कहा है कि उत्तर प्रदेश सिंचाई विभाग की जमीन पर अवैध तरीके से योजना बनाकर केजरीवाल और उसके विधायकों ने रोहिंग्या मुसलमानों को बसा दिया है। अब जब योगी सरकार का बुलडोजर अपनी जमीनों पर खाली कराने के लिए दिल्ली में चल रहा है, तब केजरीवाल सरकार और उसके अधिकारी मदद नहीं कर रहे हैं। जल शक्ति मंत्री महेंद्र सिंह ने कहा कि प्रदेश सरकार की सिंचाई विभागों की जमीनों पर कई सालों तक इसी तरह रोहिंग्या मुसलमानों का कब्जा रहा है। उत्तर प्रदेश सरकार कब्जा हटाने की कोशिश कर रही है, लेकिन हमें दिल्ली सरकार और प्रशासन का कोई सहयोग नहीं मिल रहा। यहाँ रोहिंग्या मुसलमानों का नया अड्डा बनता जा रहा है। आम आदमी पार्टी के विधायक और आप सरकार दोनों ही रोहिंग्या मुसलमानों की मदद कर रहे हैं। केंद्रीय गृह मंत्रालय की रिपोर्ट के मुताबिक भारत में 40,000 रोहिंग्या गैर कानूनी तौर पर रह रहे हैं। ज्यादातर रोहिंग्या मुसलमान इस वक्त जम्मू कश्मीर, हैदराबाद, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, एनसीआर और राजस्थान में रहते हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, पब्लिक न्यूज।